बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइस चेयरमैन मंजिल पाकिस्तान आसिम सिद्दीकी साहब, रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ फेडरेशन ऑफ चैम्बर्स एंड कॉमर्स डॉक्टर इशरत हुसैन साहब, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम अलैकुम। इट गिव्स मी इमेंस प्लेजर टू वेलकम यू ऑल एट द फर्स्ट मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स कॉन्फ्रेंस एंड आई एम ग्रेटफुल टू मंजिल पाकिस्तान for organizing such an exclusive conference, and from what I hear, for you the presentations have been good. You have debated on a number of issues and it's a very positive discussion which may have happened and will happen in the future as well. To bring in all the stakeholders from transports and logistics facility and intermixing with the government functionaries is very important, because generally the human mind believes, all of us, that we know everything and we don't need to consult anybody. And it's a deliberate effort which, when made, can open up a lot of areas which to which a person has been blind. This habit of consultation before policy is being made, or even after a policy is made, is very important. This government has done a splendid job, I believe. For example, look at the textile sector. It was in the pits. I knew my friends who had sold their textile machinery on by weight, and to be able to revive that, I think a lot of consultation did take place. Look at the farming sector. Industry in Pakistan has revived itself, and from what I hear generally, that 900 billion rupees more than last year was made by the industrial sector. And in the farming sector, 1.1 trillion rupees went more to the farming sector than before. So a lot of things can improve, nature can help us, but sometimes nature puts us in a test. And the best example of the fact is that COVID came around. Pakistan battled it well, contested the issue well. There were no protests in trying to wear a mask or on shutdowns, and we went through smart shutdowns, etc. But when we overcame that, we were producing, we were manufacturing, and all of a sudden there was a supply chain failure which has affected us again, and the international political situation is again going to affect us again. So we are suffering from inflation, which is also caused by international issues which have nothing to do with us. When I look at the jab main iska dekhta hu logistics sector ki aur supply sector ki aur multimodal logistics ke hawale se, to tareekh jab mutala kare aap log, to hamesha jo jagah thi jahan par koi cheez paida hoti thi ya paida ki jati thi ya banayi jati thi और जहाँ वो ले जाई जाती थी, उसमें हमेशा बहुत फ़र्क होता था सप्लाई एंड डिमांड में, चाहे वो सोना हो, चाहे वो नमक ही क्यों ना हो। जब नमक यूरोप वगैरह ले जाया जाता था तो बड़ी अनोखी एक कमोडिटी थी, चाहे वो सिल्क हो। और उसी तरह से एक जगह से दूसरी जगह काफ़िले चलते थे और काफ़िलों के रास्ते मुतय्यन थे। यमन से लेकर अजम तक जो काफ़िला चलता था, जहाँ पर बहुत सारे अजम तक ऊपर तक जाता था, जहाँ पर पेत्रा जैसे रास्तों के बीच में वो कैपिटल्स एस्टैब्लिश भी हुए। दरिया एक रास्ता था, और दरिया जब अपनी जगह छोड़ देता था तो वो रास्ते बदल जाते थे। सिल्क रोड बजाते खुद हमारे पाकिस्तान और चाइना के दरमियान और यूरोप के दरमियान एक रास्ता था, जिसके ज़रिए चाइना का सिल्क वहाँ जाता था। और इतनी एहतियात की जाती थी कभी ट्रेड कॉपीराइट के हवाले से, कि सिल्क के हवाले से चाइना से कभी कोई बाहर, बड़ी सदियों बाद वो बात बाहर गई कि किस तरह से सिल्क पैदा किया जाता है। अब इस चीज़ को मज़ीद हम बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं कि गुड्स की सप्लाईज़ के लिए आसानियाँ, ग्राहक को और मैन्युफैक्चरर को और बनाने वाले के लिंकेजेस, और फिर बीच की रिटेल को कम करके डायरेक्ट सप्लाईज़ का एतबार का लिंक, चाहे छोटा सा क्यों ना हो, चाहे घर में बनाने वाला या बनाने वाली खातून ही क्यों ना हो, वो डायरेक्ट कहीं भेज सके चीज़ को, और उसके अंदर फिर जब गुड यहाँ से निकल गई
पहले तो ग्राहक की तलाश आसान हो गई, फिर जब गुड्स निकल गई उसकी फिर पहुंचाने के हवाले से दुनिया के अंदर बेइंतहा तरक्की हो रही है। और लॉजिस्टिक्स अलग, और एक सप्लाई चेन और लॉजिस्टिक्स अलग। और आप ये देख लीजिए कि ज़माना पकड़ लेता है जिसको अब आजकल डिसरप्ट करना कहा जाता है, ज़माना पकड़ लेता है और नए नए आइडियाज़ किस तरह से पुराने आइडियाज़ के आगे निकलते हैं। आपने सियर्स रोबक का नाम सुना होगा, तो सियर्स जो था वो एक स्टेशन मास्टर था कहीं मिनेसोटा में, और उसके पास एक पेटी आई जो किसी ने क्लेम नहीं की घड़ियों की। तो उसने एक चंद महीने इंतज़ार कर कर घड़ी के बनाने वालों को कहा कि भाई तुम किस कीमत पर बेचोगे मुझे दे दो, मगर मार्केट से कम पर दो, तुम्हारे लिए बेकार है तो मार्केट से कम पर दो और मैं यहाँ सप्लाई करूँगा। तो उसने वही दो तीन क्रेट्स जो हैं वो जब मार्केट में सस्ती कीमत पर भेजे तो उसको अंदाज़ा हुआ कि ये तो बड़ा मुनाफा बख्श है, तो उसने और मंगाई। और इस तरह से जो इस्टेब्लिश्ड सेल्स के और दुकानों की चीज़ें थी जहाँ नेगोशिएट नहीं होता था और बारगेनिंग नहीं होती थी, वहाँ उसने बारगेन करके किया। फिर उसने एक कैटलॉग निकाली, वो कैटलॉग का सिस्टम वहाँ से शुरू हो गया कि प्राइस फिक्स्ड, इन्फॉर्मेशन तुम्हारे पास है, तुम्हें यही चीज़ दी जाएगी और अगर काम ना करे तो वापस कर दो। फिर उसका एक साथी था, क्योंकि घड़ियाँ जब ख़राब हुई तो उसने कहा इसे अपॉर्चुनिटी को भी नहीं छोड़ा जाए, तो उसका नाम था रोबक जो घड़ियाँ ठीक करता था। तो सियर्स रोबक करके एक बहुत बड़ी कंपनी बन गई और आप वाकिफ़ हैं। कैटलॉग सेल्स, जब मैं पहली मरतबा अमरीका गया तो इतनी मोटी मोटी कैटलॉग्स हर तीन महीने बाद लोगों को मिलती थी और लोग उसको जनाब उनके वर्क गर्दानी कर कर चीज़ें ऑर्डर किया करते थे, जाने की भी ज़रूरत नहीं होती थी। उसके बाद उसको हुआ क्या, वो कैसे डिस्टरप्ट हुआ, वो उसने कैटलॉग सेल्स की बुनियाद पर जो बुटीक सप्लाईज वाली दुकानें थीं उसको पीछे छोड़ा सप्लाई चेन के अंदर। फिर उसके साथ क्या हुआ, उसको फिर वॉलमार्ट लगा, और वॉलमार्ट जब लगा तो वॉलमार्ट ने ये किया कि होलसेल प्राइसेस के अतबार से उसी को टोटली डिस्टरप्ट किया, और 2003 या 4 में सियर्स की प्राइसेस वैल्यूएशन कम होती गई और वॉलमार्ट बढ़ा। फिर वॉलमार्ट को क्या हुआ, उसको अमेज़ॉन टकरा गया, अब बड़े पैमाने पर टकराया, टोटली डेवेस्टेटेड द सप्लाई चेन, बिल्कुल मुख्तलिफ। और उसको ट्रिमेंडसली जिस तरह से अमेज़ॉन ने चीज़ों को इम्प्रूव किया, आप जानते हैं किताबों की सप्लाई से शुरू हुआ, बाद में ये मुख्तलिफ चीज़ों की सप्लाई पर आया। इसके साथ एक और सप्लाई लॉजिस्टिक्स के अंदर क्या हुआ, लोगों ने ये सोचा कि अगर सप्लाई लॉजिस्टिक्स स्टेबल है, जो आजकल नहीं है, सप्लाई लॉजिस्टिक्स अगर चेन स्टेबल है तो हम वेयरहाउसिंग क्यों करें, यानी हम कोई चीज़ मंगा कर उसको 6 महीने क्यों रखें। ख़ास तौर पर ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स ने सोचा कि इसको करंट फ्लूइड डायनेमिक सप्लाई चेन बनाया जाए कि हमें कल ज़रूरत है तो आज माल आए, ना हमारा पैसा ब्लॉक हो ना हमारी वेयरहाउसिंग ब्लॉक हो, और वैसे ही उसके साथ तो द सेविंग्स इन द इंटायर सप्लाई चेन इंक्रीज ट्रिमेंडसली। अब क्या और चीज़ों के अंदर क्या हुआ, मिसाल के तौर पर मैं और आप ख़त लिखा करते थे, बहुत सारे होंगे जिन्होंने कभी ख़त ही नहीं लिखा होगा, मगर मैं लिखता था 3 हफ्ते लगते थे मेरी वालदा को मिलने में और 3 हफ्ते लगते थे वापस जाने में। बड़ी इमरजेंसी हो तो कॉल कर लेते थे, जब कॉल आती थी तो यकीनन ये ख्याल होता था कि कोई ख़राब खबर ना हो, खुदा ना खास्ता, 10 घंटे के इंतज़ार में कॉल मिलती थी। खैर आप जानते हैं उसके साथ हुआ, पहले ईमेल हुआ, अब ईमेल से भी लोग वाकिफ नहीं, बिकॉज ऑल मैसेजिंग इज़ पॉसिबल फास्टर। मगर एक और चीज़ मैं आपके सामने कह रहा हूँ कि एक तसव्वुर, एक आइडिया मैन्युफैक्चर होकर कैसे जाए। आपने स्टार ट्रैक जिन लोगों ने देखा हो तो वो ये कि रीमटीरियलाइजेशन ऑफ सब्सटेंस, मगर रीमटीरियलाइजेशन ऑफ आइडिया इंस्टेंटेनियसली हैपेंड विद फैक्स मशीन्स। आइडिया है, कागज़ नहीं गया, टोटल आइडिया चला गया। अब इस बात का इम्कान भी बढ़ता जा रहा है कि प्रेस्क्रिप्शन जो है वो ट्रैवल कर जाए और चीज़ वहाँ बने। और ये कोई नई बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये 10-15 साल पुरानी बात कर रहा हूँ। एक ज़िया चिश्ती साहब ने अलाइन टेक्नोलॉजीज़ बनाई, तो ये दिस वाज इन ऑर्थोडॉन्टिक्स, तो जनाब इशू और डायग्नोसिस आता था यूएस से लाहौर, ये बात है 20 साल पहले 15 साल पहले 9/11 से पहले की बात है। वो डायग्नोसिस लाहौर आता था दांतों के मॉडल,
यहाँ पर उसकी इंजीनियरिंग करते थे कि कोई अलाइनर्स बनाने, वो प्रेस्क्रिप्शन जाता था मेक्सिको, मेक्सिको में वो 3D प्रिंट होता था और वहाँ से वो अमेरिका जाता था, एंड द एंटायर चेन टुक अबाउट 5 डेज 6 डेज। तो अब तो ये 3D मैन्युफैक्चरिंग का मतलब ये भी है कि पूरा चीज़ ले जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ रॉ मटेरियल बजाय इसके यहाँ लाओ मैन्युफैक्चर करो और फिर ले जाओ, रॉ मटेरियल पहुँचा दो और 3D प्रिंटिंग जो है वो वहीं पर प्रिंट करके आपको ऑन साइट, सड़कों को इस्तेमाल किए बगैर ऑन साइट आपको मिल जाएगा। तो अपॉर्चुनिटीज़ आर इंक्रीजिंग ट्रेमेंडसली, और इन अपॉर्चुनिटीज़ के साथ पाकिस्तान जैसा मुल्क इन अपॉर्चुनिटीज़ को अगर जल्दी पहचाने तो उसको एज हासिल होगा। अच्छा, जल्दी पहचानने में क्या कबाहतें हैं? जल्दी पहचानने में उस लीडरशिप का की ज़रूरत है जो इस चीज़ को जल्दी पहचाने की ये चीज़ आ रही है, और जल्दी पहचानने में पॉलिसीज़ बनाना कि आसानी पैदा हो है। अब ये ज़माना है कि ब्यूरोक्रेसी को भी और गवर्नमेंट को भी ये अंदाज़ा करना चाहिए कि उसने सिर्फ रास्ते बनाने, फिज़िकल रास्तों की मिसाल आप ले लीजिए, सिर्फ रास्ते बनाने हैं, लोग उस पर ख़ुद ट्रैवल करेंगे। सिर्फ सहूलतें पैदा करनी हैं, लोग उसको ख़ुद ट्रैवल करेंगे। सिर्फ ये कम्युनिकेशन एबिलिटीज़ को बेहतर करना है, लोग ख़ुद उसके ऊपर सारा कुछ करेंगे। आजकल लोग मुझको कहते हैं कि जी ब्रॉडबैंड नहीं है तो लिहाजा उस जगह का कम्युनिकेशन बड़ा पुअर होगा और क्या होगा। मैं भी आपसे ये कहता हूँ, ये साल डेढ़ साल की बात है कि ये कहानी भी ब्रॉडबैंड की ख़त्म हो जाएगी। इनफैक्ट लो ऑर्बिट सैटेलाइट्स जो लॉन्च किए जा रहे हैं, ये कंपनी टेलीस्टार के नाम से पाकिस्तान भी आई थी, वो इसका इसकी डिपेंडेंट भी अब नहीं है कि टावर्स खड़े होंगे और दूर दूर तक ये चीज़ें ले जानी पड़ेंगी। यू शुड हैव 5 सैटेलाइट्स ऑन द होराइजन टू हैव कंटिन्यूस फ्लो ऑफ डेटा। तो जिस अंदाज से डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है उस अंदाज से डेवलपमेंट का बहुत इम्कान है कि पाकिस्तान को आसानी हो। हमारा IT सेक्टर वुड बी ऑफ ग्रेट हेल्प। मिसाल के तौर पर फेसबुक ने, मेटा ने पिछले दिनों ख्वातीन को 5,000 ख्वातीन को स्किल सेट्स दिए कि लॉजिस्टिक मार्केटिंग किस अंदाज से अपनी कर लो, और हमने उनसे ये कहा जब यहाँ कर इस्लामाबाद के अंदर जब वो इनाम दिलवा रहे थे तो हमने कहा कि 5,000 को किया और इसकी मल्टीप्लिकेशन इन द सॉफ्ट सेक्टर, मल्टीप्लिकेशन आसान है, यू मल्टीप्लाई बाय प्रेसिंग अ बटन। इन द हार्डवेयर सेक्टर इट मे बी डिफ़िकल्ट, मगर सॉफ्टवेयर के अंदर इसका इम्कान है। तो हमने उनको अर्ज ये किया कि इस साल वो 1,00,000 ख्वातीन को तैयार करें इस काम के लिए। तो मैं आपके सामने, और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ अब एडवर्टाइजिंग एंड ये कम्युनिकेशन बहुत आसान हो गई, गुड्स की कम्युनिकेशन भी इसके अंदर पाकिस्तान की एक्सपर्टीज़ बढ़ेगी। आपने जब जिक्र किया कि हमारी कम्युनिकेशन इस्टेब्लिशमेंट में देखो कितना बड़ा निगलेक्ट हुआ, जब हम कोयला खुलकर इस्तेमाल कर सकते थे तब पता नहीं क्यों, मुझे हमेशा लोग कहते हैं कि लॉबीज़ थी, अब आई एम नॉट अवेयर, मगर मुझे तकलीफ़ ज़रूर होती है कि जब हम इस्तेमाल कर सकते थे तब हमने 15-20 साल पहले जिस चीज़ को शुरू करना था तो हमारे यहाँ ताखीर हुई। दिस इज़ एक्चुअली क्रिमिनल अगर हमारे यहाँ कोई जानबूझ के बात हुई। आप ये देखिए कि रिको डिग के मामले में, यानी मिनरल्स के अंदर हमारा 20-30 साल का नुकसान हो गया। क्यों? क्योंकि एक कंपनी आती है उसको देखकर दूसरी कंपनीज आती हैं। अब 20-30 साल मुकदमेबाजी में और इन चीज़ों में, फॉर पीपल हु डिड नॉट अंडरस्टैंड एन आयोटा ऑफ व्हाट वाज नीडेड, दे मेड डिसीजंस रिगार्डिंग दैट। आप ये देखिए कि हमारा कोई कसूर नहीं, जिन लॉजिस्टिक रास्तों का आप जिक्र कर रहे हैं उन रास्तों पर 40 या 45 साल पाकिस्तान को सेटबैक हुआ, नॉट एनीथिंग ऑफ इट्स ओन डूइंग बिकॉज ऑफ सुपर पावर राइवलरी इन अफगानिस्तान। हमारा क्या ताल्लुक इस बात से? सारा हमारा लॉजिस्टिक सेंट्रल एशिया के साथ, सारे रास्ते हमारे बिल्कुल तस्वीर में नहीं आए। 30 साल तो 35 साल तो हमने सोचा भी नहीं कि इसके ज़रिए तुर्कमेनिस्तान हम चीज़ें भेजें या उज़्बेकिस्तान हम चीज़ें भेजें, सोचा भी नहीं। बहुत मुश्किल से कुछ चीज़ें ट्रिकल कर जाती थी, और इतनी बेचैनी है। जहाँ जियो इकोनॉमिक सेक्टर की बात की आसिम, एक तो बहुत अच्छा काम आप कर रहे हैं रिसर्च के हवाले से, एंड आसिम आई नो हिम फॉर एवर एक्चुअली,
आसिम जो हैं, इन्होंने हमारी एक डेंटल कॉन्फ्रेंस भी ऑर्गेनाइज़ की थी, और जो लोग कॉन्फ्रेंसेस ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, मैं समझता हूँ कि वो लॉजिस्टिक्स को बड़ी अच्छी तरह से पहचानते हैं। मैंने पहली कॉन्फ्रेंस, अच्छा, और ह्यूमन नेचर को पहचानते हैं। मैंने जब पहली कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज़ की 1981 में डेंटिस्ट्री में, तो मैं तंग आ गया, परेशान हो गया। ह्यूमन फैक्टर का तजुर्बा मुझे ज़्यादा लोगों के साथ पहली मरतबा था, वरना अपना ख़ानदान और दोस्त के साथ था, तो हर एक के नखरे होते थे। और मैंने एक चीज़ कहना शुरू की अपनी टीम को, मैंने कहा कि देखो, इस कॉन्फ्रेंस को तुम ये तसव्वुर करो कि तुम्हारी लड़की की शादी है। किसी से कोई पड्डा मत लो, जो कह रहा है उसको सुन लो। तो मैं समझता हूँ बहुत सारी चीज़ों के अंदर हमें ऐसे रवैये अख्तियार करने चाहिए कि कन्फ्रंटेशन के बजाय साइड से निकल जाएं और अपनी कम्युनिकेशन बढ़ाएं। ये जो रास्ता अफगानिस्तान का बंद हुआ, अब मैं जब भी जाता हूँ, बाकू गया और तुर्कमेनिस्तान गया, जब भी जाता हूँ इतनी बेचैनी इनकी आंखों में देखता हूँ, जो सुदूर और डिसीशन मेकर्स हैं, ख़ास तौर पर उज़्बेकिस्तान के सदर जो अभी भी आए थे, या तुर्कमेनिस्तान के अंदर इको की जो कॉन्फ्रेंस हुई, उसके अंदर सबका ये बेचैनी है कि हमारी गुड्स जो हैं वो ग्वादर पहुँचे, द शॉर्टेस्ट रूट फॉर देयर गुड्स एंड द शॉर्टेस्ट रूट टू इम्पोर्ट। अच्छा, यहाँ तक कि उन्होंने वेयरहाउसिंग फैसिलिटी ग्वादर में उज़्बेकिस्तान ने रिक्वेस्ट करके अपना वेयरहाउस भी बनाना शुरू कर दिया, प्रोस्पेक्टिवली थिंकिंग कि उनकी गुड्स आएंगी और जाएंगी। हमने रेलवे के ज़रिए, TIR के ज़रिए तुर्की भी गुड्स भेजना शुरू किए, उज़्बेकिस्तान भी भेजी, जस्ट टू टेस्ट रन द फैक्ट कि ये हो। सिर्फ यही नहीं कि रोड का लिंकेज हो, हमारे लिंकेजेस की ज़रूरत है गैस के लिए, टापी पाइपलाइन के लिए तुर्कमेनिस्तान बेचैन है कि उसकी सरप्लस गैस पाकिस्तान आए, ईरान बेचैन है कि उसकी सरप्लस गैस पाकिस्तान आए, बट इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर हम इतने फंसे रहे कि इन चीज़ों के डिसीजन हमारे हाथ में नहीं थे। बट दैट डजंट फॉरगिव अस फॉर मेकिंग श्योर कि जिन चीज़ों के डिसीजन हमारे हाथ में हैं उनको भी हम ठीक तरह से डिसाइड करें। देखो, एक गलत फ़ैसला कौमों की तकदीर के अंदर 10-10, 15-15, 20-20 साल ज़ाय कर देता है। तो लिहाजा कॉम्पिटेंसी, जो मेरिट का जिक्र किया आपने इशरत हुसैन साहब, इट इज़ सो एसेंशियल कि मेरिट के लोग आएँ। इस वक्त चैलेंजेस बहुत तेज़ हैं, बहुत ज़्यादा हैं लोगों को। एक्चुअली मैंने जो 10 किताबें इस साल के लिए रिकमेंड की हैं, उसमें से 3 सिर्फ इस बात को एड्रेस करती हैं। 3, आप इमेजिन करें, एक ही फ़लसफ़े को मुख्तलिफ अंदाज से मैं चाहता हूँ कि लोग पढ़ें कि टेक्नोलॉजिकल जो चेंज आ रही है ये एक्सपोनेंशियल है और हमारी डिसीशन मेकिंग इज़ लीनियर। ये मैच नहीं करती, ये चीज़ें जब हो जाती हैं तब हम उसके पीछे चलते हैं। ये चीज़ें जब कोई मुल्क अडॉप्ट कर लेता है उसके 5 साल बाद हमें खबर मिलती है। जैसे फार्मर नहीं होता, हम समझते थे कि फार्मर को टेक्नोलॉजी समझा दो तो बड़ी जल्दी वो चेंज अडॉप्ट करता है, नहीं करता। वो बराबर के खेत में जब अच्छी फसल देखता है तो फिर फिक्रमंद होता है कि इसने क्या इस्तेमाल किया। मगर ह्यूमन इंटेलेक्ट, एक समझदार कौम और समझदार लीडरशिप को ये एज हासिल होना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान के लिए जितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मैं समझता हूँ पाकिस्तान बनने के बाद से आज तक इतनी अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान के दरवाज़े पर दस्तक नहीं दे रही थी जितनी आज दे रही हैं। चाहे वो जियो फिज़िकल कैफियत हो, जियो पॉलिटिक्स हो या जियो इकोनॉमिक्स हो, पाकिस्तान इज़ बीइंग टैप्ड, या आपका यूथ बल्ज हो, वो यूथ बल्ज भी बाई इटसेल्फ इज़ अ ग्रेट ट्रेजर। और जितनी हम ताखीर करेंगे उस यूथ बल्ज को फंक्शनल लाइनों में लाने के लिए एतबार से, उनको या तो स्किल सेट्स दें जिनके पास एजुकेशन ज़्यादा नहीं है, जिनके पास मीडियोकर एजुकेशन है उनको मीडियोकर लेवल पर आप IT या किसी और चीज़ में उन स्किल सेट से आगाह करें जो वो अपनी उस तालीम की बुनियाद पर हासिल कर सकते हैं, और जो लोग जिनके पास थोड़ी तालीम है उनको मज़ीद आगे ले जाएं। बट यू सी, द ह्यूमन रिसोर्स मस्ट मैच मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स ऑल्सो, ह्यूमन रिसोर्स इसका भी फोदान है। तो जब आप बात करते हैं, यकीनन आप एक सेक्शन में, एक सेक्टर में बेहतरीन गुफ्तगू करके प्रपोजल देंगे, मगर दूसरे सेक्शन और दूसरे सेक्टर के अंदर अगर वो कदम से कदम मैच नहीं करेगा तो आपका मामला भी स्लो होगा। यू मे हैव ब्रिलियंट आइडियाज़ इन योर सेक्टर, बट इफ़ अदर सेक्टर्स डोंट कीप पेस विद यू, तो यू आर नॉट गोइंग टू बी एबल टू इम्प्लीमेंट और यू आर नॉट गोइंग टू सी द रिजल्ट्स।
तो हर सेक्टर, तो ह्यूमन रिसोर्स का इतना फुकदान है कि बिल गेट्स साहब आए और जो भी मिलता है, आपको ये बता दूं आईटी के अंदर भी, एग्रीकल्चर के अंदर भी, हर चीज़ में देर इज़ ट्रिमेंडस पोटेंशियल। यार इससे ज़्यादा पोटेंशियल क्या होगा कि नेदरलैंड्स प्रोड्यूसेस द सेकेंड हाईएस्ट नंबर ऑफ फूड, सेकेंड हाईएस्ट फूड प्रोड्यूसिंग कंट्री नेदरलैंड्स, 19 टाइम्स स्मॉलर देन पाकिस्तान। सो व्हाट इज मिसिंग? नो, दे डोंट हैव फर्दर मोर फर्टाइल लैंड। व्हाट इज मिसिंग? दे डोंट हैव मोर वाटर। सो व्हाट इज मिसिंग? द मिसिंग पार्ट इज द इंटेलेक्ट, कि वो वर्टिकल फार्मिंग भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, रोबोटिक्स भी कर रहे हैं। इंटेलेक्ट 19 टाइम्स मोर स्मॉलर देन पाकिस्तान इन प्रोड्यूसिंग द सेकेंड हाइस्ट नंबर ऑफ गुड्स। तो कितनी अपॉर्चुनिटी, सिर्फ एग्रीकल्चर को देख लें आप, कितनी अपॉर्चुनिटीज है, कितना 20-30 गुना तो बढ़ सकता है भाई, इफ़ यू लुक एट दैट एग्जाम्पल। तो लिहाजा मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि बी दिस कंट्री इज़ अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज ऑल्सो बिकॉज ऑफ द ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल, जिनको हम रास्ते पर लगा दें, उनकी लॉजिस्टिक्स ऑफ लाइफ को हम हैंडल कर लें। उनकी लॉजिस्टिक्स ऑफ लाइफ भी होगी ना कि कब प्रोडक्टिव हों, कब क्या करें, किस अंदाज से करें। औरतों की सेहत और औरतों की एम्प्लॉयमेंट इज अनदर बिग वैक्यूम मिसिंग आउट फ्रॉम एवरीथिंग। वो हमारी 50% पॉपुलेशन अगर 10% एम्प्लॉय होती है या 20% प्रोडक्टिविटी है उसकी, यकीनन दिस पॉपुलेशन इज फुल्ली प्रोडक्टिव इन रेजिंग अ फैमिली। बट वी आर ऑल्सो हाफ प्रोडक्टिव एटलीस्ट इन रेजिंग अ फैमिली, अब जो मर्द हजरात यहाँ बैठे हैं। मगर उस खातून को फिर उसकी प्रोडक्टिविटी की एवेन्यूज नहीं है। बट द चेंजिंग वर्ल्ड टुडे अब प्रोवाइड्स ऑल दोज अपॉर्चुनिटीज। तो मैं तो इतना होपफुल हूँ कि जैसे वो कढ़ाई के अंदर सारे इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल तैयार हैं, किसी चीज़ की कमी नहीं, और लोगों को अगर ये ख्याल था कि ज़ाफ़रान बहुत महंगा है, तो ज़ाफ़रान जैसी चीज़ें भी अब इकॉनमी के अंदर अब आसान हैं और सस्ती हैं, एज लॉन्ग एज यू आर एबल टू यूज़ इट एंड मिक्स इट एंड प्रोड्यूस इट। तो पाकिस्तान इज एन ऑन द थ्रेशोल्ड, कैटापुल्ट कर सकता है अपने आप को। बी कॉन्फिडेंट इन योर कंट्री, वी आर मेकिंग द राइट डिसीशन, वी हैव एन इंडिपेंडेंट थिंकिंग टुडे। चाहे दुनिया जो कुछ भी कहे आपको, यू मस्ट हैव एन इंडिपेंडेंट थिंकिंग एंड इंडिपेंडेंट स्टैंड, बट ऑल्सो मेक श्योर दैट यू आर इकोनॉमिकली स्ट्रांग। गरीब आदमी की बात चाहे जितना अच्छा फलसफा आप भगार दें, कोई सुनेगा नहीं। सुनेगा जब माशी एतबार से भी आप मजबूत होंगे। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, विद गुड वर्ड्स अबाउट व्हाट यू आर डूइंग, आई वुड लाइक टू एनकरेज यू, एंड आई थिंक वी हैव टू गेन अ लॉट बाय दीज सेशंस एंड बाय योर रिकमेंडेशंस। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।